सिलेंसर पाइप है, ये देखिए इसका स्टड ना यहाँ से टूट गया है, तो इसलिए हम इसका आज हेड खोलेंगे GT 650 का। तो प्रॉपरली पूरा हेड खोल के फिर इसको ड्रिल से निकलवा के फिर दोनों के दोनों स्टड जो है नवे डलवाएंगे। तो चलिए निकालते हैं। हेलो एवरीवन, वेलकम बैक माय यूट्यूब चैनल। सो आज हमारे पास आई है GT 650, तो उसके अंदर प्रॉब्लम क्या है एग्जैक्टली, तो आज हम आपको क्लियर दिखाएंगे। कराइए, ये देखिए, ये जो इसका सिलेंसर का बेंड सिलेंसर पाइप है, ये देखिए इसका स्टड ना यहाँ से टूट गया है। तो काफ़ी वेल्डिंग पहले से देखिए कितनी कर रखी है इसके अंदर, जो ये स्टड निकल नहीं रहा। अगर हम ऐसे ड्रिल निकलवाते तो ये निकलेगा नहीं, तो इसलिए इस चक्कर में हमें हेड खोलना पड़ेगा। तो है कभी भी अगर आपको भी अगर ऐसा कराना हो ना, तो हेड खोल के ही कराएं, वरना अगर आप यहाँ से ड्रिल लगवाते तो कहीं भी आर पार हो सकता है और दिक्कत आ सकती है, प्रॉब्लम ज़्यादा। ये देख रहे हैं, तो इसलिए हम इसका आज हेड खोलेंगे GT 650 का। तो प्रॉपरली पूरा हेड खोल के फिर इसको ड्रिल से निकलवा के फिर दोनों के दोनों स्टड जो है। तो गाइस हमने फाइनली GT 650 का हेड खोल लिया और इसका बोल्ट निकलवा के लेके आते हैं। देखिए ये स्टड टूटा हुआ इसका, तो चलते हैं अभी खराब पे आगे बोल्ट निकलवा के आते हैं, फिर उसको फिट करेंगे। ओके, तो गाइस फाइनली हमारे पास हेड होके आ चुका है खरादिए से। तो ये देखिए स्टड हमने निकाल दिया यहाँ से, और सेम ही स्टड लेके आएंगे, नहीं तो कोई और आफ्टर मार्केट का स्टड ला के लगाएंगे इसके अंदर जो एकदम ओके हो, और लगाएंगे ओरिजिनली। क्योंकि लोकल लगाना कोई बेनिफिट मतलब फ़ायदेमंद नहीं है, क्योंकि हम लोकल लगाएंगे, आपको पता गाड़ी का हेड जैसे ही गर्म होता जाता है, हीट आग निकलती रहती है यहाँ से, फायर करती है, तो हीट मार के ना ये और चिपक जाएगा अंदर। तो लोकल लगाने का कोई फ़ायदा नहीं, ओरिजिनली डालेंगे। तो ओरिजिनल डालने से ये होगा कि बढ़िया काम करेगा, इतना जल्दी कोई स्टार्ट वगैरह नहीं टूटेगा इसका। तो चलिए हेड आ चुका कंप्लीट हो गया, तो इसको लगाते हैं, पैक करते हैं इसके अंदर आपसी। ओके, आओ लगाएं इसको, फिट करें। हेड हमारा लग चुका है इसके अंदर, तो अब इसके बोल्ट वगैरह लेके आएंगे, तो एक एक करके बोल्ट इसके अंदर लगाएंगे। और सबसे बड़े सिस्टम तो आपको बताना भूल ही गया मैं, ये देखिए इनलेट आउटलेट, ये सारी केमों की डायरेक्शन दे रखी है इसके अंदर कि केम का सिस्टम क्या है। ये देखिए कंप्लीट पूरा सिस्टम दे रखा था। बाकी अभी टाइमिंग भी बताएंगे इसकी, कैसे हम मिलाएंगे इसकी टाइमिंग। तो फिलहाल अभी इसके नेट बोल्ट वगैरह सारे लगा ले, जितने भी हेड के स्टड है ना, 1 बाय 1 ये लगाएंगे। तो 1 बाय 1 लगाने के बाद फिर इसको टाइट करने के बाद फिर इसको बताएंगे फिर टाइमिंग के बारे में। तो भाई ये देखिए, आज आपने GT 650 का हेड खोला हुआ, तो उसकी टाइमिंग के बारे में आज बताने वाले हैं आपको। ये देखिए, ये इसका निशान है, देखिए R का। तो आपको कैसी टाइमिंग मिलानी, R का जो निशान है ना, थ्रॉटल बॉडी की तरफ रखनी है, और राइट साइड का जो सिलेंडर है ना, उस साइड वाला राइट साइड का सिलेंडर हमेशा टॉप पे होना चाहिए। ठीक है, ये टाइमिंग मिली। और दूसरी टाइमिंग मिलानी है आपने L पे करके, इस साइड बिल्कुल नहीं मिलानी, इस साइड मिलानी है, वो भी L को इस साइड मिला के आप
लेफ्ट साइड वाला पिस्टन टॉप पे करके इस साइड वाली टाइमिंग ग्लास है, ये भी एल को करके इस साइड, ठीक है। ये वाली जो लाइन है इस साइड आएगी, ना कि इस साइड, ठीक है। तो ऐसे हमारी GT50 की टाइमिंग कंप्लीट होती है। हेलो दोस्तों, जैसे हमने GT50 का हेड का काम करा, वो भी इस हेड का फिलहाल हमने पूरा का पूरा हेड ही खोला था, आपने देखा ही था। तो कंप्लीट हो चुकी है। एक बार इसको स्टार्ट करके आपको चेक कराए थे और टाइमिंग का भी आपको बताया था सुबह की टाइमिंग भी एकदम ओके हो चुकी है। तो ये गाड़ी हमारी स्टार्ट हो चुकी है। तो इसका एक बार साउंड सुनाते हैं आपको। तो एकदम मस्त है, क्योंकि टाइमिंग जब तक प्रॉपर आए तो साउंड भी मस्त ही होगा, क्या सी बात है। तो अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें और वीडियो को लाइक भी करें। ओके, बाय।